लास्ट शोल्डर लूज, बिल्कुल लूज लूज। लंबा सांस लो, बिल्कुल ब्रीदिंग लो, लंबा सांस, बहुत बढ़िया। एक और लंबा सांस, 5 पे लंबा सांस, बहुत बढ़िया। ज्वाइन करो अपोजिट साइड। छोड़ो, बिल्कुल लूज, लंबा सांस लो, उल्टा लेट जाओ। Breathe in, out, breathe in, out, breathe in, लंबा सांस, छोड़ो, सीधा लेटो, छोड़ो, बिल्कुल लूज, ये वाला नी में पेन है ना। लूज छोड़ो, लूज छोड़ो, लूज छोड़ो, बैठ फेस ऊपर आराम से। खड़े हो जाइए, लेन कर दो, एल्बो क्लोज करो, मेरे ऊपर पूरे बॉडी वेट डाल दो और लेग्स वहीं छोड़ दो। रिलैक्स रिलैक्स रिलैक्स, बैठो। तो एक बार मैं बता देता हूँ, इनको काफ़ी सीवियर सियाटिक नर्व कंप्रेशन था। अभी काफ़ी बेटर है और मैं एक बार इनसे खुद जान लेता हूँ कभी कैसा फील कर रहे हैं और कैसी कंडीशन में आप आए थे। इस कंडीशन में आई थी, चल नहीं पा रही थी, बहुत पेन, इवन करवट भी नहीं ले पा रही थी, पैर में ट्विंकलिंग सिम्टम्स, नमनेस बहुत ज़्यादा थी। अब इतना रिलीफ है, मैं चंडीगढ़ से आई ट्रीटमेंट कराने की। प्रॉब्लम हो रही थी जो उसकी नमनेस की, ट्विंकलिंग की, खत्म हो गई है। और जो लेग्स में पेन जाता था वो पेन अभी नहीं है, नहीं जा रहा, तो आप पूरी तरह से ठीक है। बिल्कुल सेटिस्फाइड हूँ। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू सर।